देखिए दोस्तों, अगर इंजन से आपकी साउंड आ रही तो पहला नंबर फर्स्ट में आपको जंजीर चेक करना है। जंजीर के नीचे आप साइड में देखेंगे, देखिए टेंशनर। टेंशनर यानी जंजीर को जो हार्ड हमारा करता है, एकदम मतलब टाइट करता है। तो जो है सबसे पहले आपको इसको जो है देख लेना है कि ये आपका टाइट है कि नहीं, हार्ड है कि नहीं। तो देख सकते हैं इस वीडियो में ये आपका टेंशनर बहुत ही लूज है। जब इंजन आपका चलता है दोस्तों, तो इंजन जब चलता है तो आपका प्रेशर जो है इतना कम हो जाता है कि साउंड बहुत ज़्यादा आने लगता है। तो दोस्तों